हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो गाइस, इस वक्त सुबह के 11:30 बज रहे हैं और हम जा रहे हैं पुराने बस स्टैंड अपनी स्कूटी की सर्विस कराने। अलीगढ़ पुराने बस स्टैंड के पास बहुत बड़ी मार्केट है, वहाँ पर 2 व्हीलर के सारे स्पेयर पार्ट्स मिलते हैं और वहाँ सर्विस भी होती है। तो बेसिकली फ्रेंड्स, हमें अपनी स्कूटी की सर्विस करानी है और इसका फ्रंट जो मडगार्ड है वो टूट गया है, तो उसको हम चेंज कराएंगे और इसके शॉकर लीक कर रहे हैं, उसको भी हम रिपेयर कराने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वहाँ चलते हैं, वहाँ का आपको पूरा व्यू दिखाते हैं। वहाँ पर आपको कोई भी स्पेयर पार्ट्स अगर 2 व्हीलर का चाहिए तो आप वहाँ से ले सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए, चलकर आपको वहाँ का पूरा प्रोसीजर दिखाते हैं, कैसे शॉकर रिपेयर होते हैं और इसका मडगार्ड चेंज कराते हुए दिखाते हैं। तो इस मडगार्ड चेंज कराने के लिए हमें पूरा हैंडल खुलवाना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं क्या कुछ होता है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Yeah.
सो गाइस फाइनली हमारी स्कूटी की सर्विस हो चुकी है और हमें टोटल 2 घंटा लगा है। आप देख सकते हैं हमारी स्कूटी का मडगार्ड भी चेंज हो चुका है, शॉकर भी रिपेयर हो गए हैं और पूरी सर्विस हो गई है। सो गाइस वहाँ पर सर्विस कराने का एक सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि अगर आपका कोई भी स्पेयर पार्ट चेंज होना होता है तो आपको वहाँ पर बहुत सारी शॉप है, आप वहाँ से इजीली परचेज़ कर सकते हैं। और आप कहीं पर और कराएंगे मतलब गली तो वहाँ पर सर्विस तो हो जाती है बट स्पेयर पार्ट जल्दी अवेलेबल नहीं होता, तो इधर उधर भागना पड़ता है। तो अगर आप बस स्टैंड के पास कराएंगे तो वहाँ बहुत बड़ी मार्केट है, सारे स्पेयर पार्ट भी आपको जो भी चेंज करना होगा वहाँ से ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। और आप देख सकते हैं स्कूटी की कंडीशन काफ़ी अच्छी हो गई है, शॉकर भी रिपेयर हो चुके हैं, मडगार्ड चेंज हो चुका है। अगर आप जानना चाहते हैं कि वहाँ पर सर्विस की क्या कॉस्ट है और ये मडगार्ड नया कितने का पड़ा और शॉकर कितने में रिपेयर होते हैं, तो कमेंट करके बताइएगा, सारा कुछ मैं आपको बता दूंगा। और कमेंट करके बताइए कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाई जाए। और आपने ऑलरेडी सारा प्रोसीजर देख ही लिया है कि शॉकर कैसे रिपेयर होते हैं, और इसमें टाइम इसमें ज़्यादा लग गया कि ये का जो मडगार्ड चेंज कराना था उसके लिए पूरा हैंडल खोलना पड़ा क्योंकि ऐसे नहीं चेंज हो पा रहा था। सो फ्रेंड्स वीडियो को यहाँ तक देख लिया, वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और आप यहाँ की कुछ लोकेशन देखिए, ऊपर फ्लाई ओवर है। तो चलिए अब तक के लिए बाय।